वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ्यूचर डॉक्टर 01। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे द प्रोडक्शन ऑफ हार्ट साउंड कि हार्ट के अंदर साउंड किस तरह से प्रोड्यूस होता है, वह साउंड किस तरह से चेस्ट की तरफ कम्युनिकेट होता है और इस साउंड की कितनी किस्में हैं और एक साउंड को हम दूसरे साउंड से किस तरह से अलहदा करते हैं। हमारे हार्ट के अंदर 4 पार्ट मौजूद है जो वाल के ज़रिए एक दूसरे से अलहदा है। पहला जो है आर्ट्रियम को वेंट्रिकल से अलहदा कर देते हैं जिसका नाम ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल है। जब ब्लड आता है आर्ट्रियम के अंदर तो आर्ट्रियम इस ब्लड को कम्युनिकेट कर देता है वेंट्रिकल के अंदर। जब ये वाल ओपन हो जाता है तो ब्लड आर्ट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ आता है, लेकिन जब ये वाल ओपन होता है तो इसी दौरान कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होता। जब ये वाल ओपन होता है तो उसी दौरान कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होता, लेकिन जब ये वाल क्लोज होता है तो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है। वह वाइब्रेशन यहाँ से इस तरह से कम्युनिकेट होता है और चेस्ट की तरफ आता है। ये है माइटल वाल की वाइब्रेशन और यहाँ पर आयोटिक और ट्राइकस्पिड आयोटिक और पल्मोनरी वाल का जो है वो साउंड कम्युनिकेशन जो है वो इस तरफ होती है। यहाँ पर मैं इनको हाइड कर देता हूँ ताकि आपको वाल जो है वो क्लियर नज़र आए। ये हमारे साथ ये वाला वाल जो है ये है ट्राइकस्पिड वाल और ये है बाइकस्पिड वाल। जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल क्लोज होता है तो हमारे साथ S1 प्रोड्यूस होता है, यानी पहला साउंड प्रोड्यूस होता है। इस साउंड का ड्यूरेशन 0.5 सेकंड है। इस साउंड का जो फ्रिक्वेंसी है वो 25 से 40 हर्ट्ज तक होती है। ये साउंड जो है फ्रंट साइड तक कम्युनिकेट कर देता है। और दूसरा साउंड जो है प्रोड्यूस होता है हमारे हार्ट के अंदर, उसको S2 कहते हैं। S2 का प्रोडक्शन जो है यहाँ पर ये वाला वाल जो पल्मोनरी वाल है और यह ये वाला वाल जो आयोटिक वाल है। जब आयोटिक और पल्मोनरी वाल क्लोज होता है तो उसी दौरान S2 प्रोड्यूस होता है। ये साउंड थोड़ा लार्ज होता है और इसका ड्यूरेशन भी ज़्यादा होता है। इसका ड्यूरेशन 0.1 सेकंड होता है और इसका फ्रिक्वेंसी जो है वह 50 हर्ट्ज तक होती है। अब जो है हम पढ़ेंगे कि एक एक वाल्व के क्लोज होने से साउंड हार्ट चेस्ट के ऊपर कौन सी जगह पर हम सुन सकते हैं। यहाँ पर जब हमारे साथ माइटल वाल जो है वह क्लोज हो जाता है तो साउंड जो है वह हम फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर वह सुन सकेंगे। यहाँ पर हो गया यह है पहला, यह है दूसरा, तीसरा, चौथा और यह है पांचवा। तो यहाँ पर हम जब माइटल वाल क्लोज होता है तो उसका साउंड हम यहाँ पर सुन सकेंगे। जब ट्राइकस्पिड वाल क्लोज होता है तो उसका हार्ट साउंड जो है वो हम यहाँ पर चौथा इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर हम सुन सकेंगे। लेकिन जब पल्मोनरी और आयोटिक वाल्व जो है वो क्लोज होता है तो उसका साउंड जो है हम चेस्ट के ऊपर वाले हिस्से में सुन सकेंगे, दूसरा इंटरकोस्टल स्पेस में। यहाँ पर राइट साइड पर ये हो गया दूसरा इंटरकोस्टल स्पेस, जिसको हम यहाँ पर हम पल्मोनरी वाल्व जो है जब क्लोज होता है तो उसका साउंड हम यहाँ पर सुन सकेंगे। लेकिन आयोटिक वाल्व जब क्लोज होता है उसका साउंड जो है वो हम राइट साइड पर सुन सकेंगे। यहाँ पर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस एंड राइट साइड, यहाँ पर हम इनको सुन सकेंगे। तो ये था आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ इसमें आपने कुछ नया सीखा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।